الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه وهو كما أثنى على نفسه الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته ودحى الأرض بمشيته وخلق الخلائق بإرادته واستوى على العرش كما يليق بجلاله الحمد لله الذي كتب الآثار ونسخ الآجال والقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية الحلال ما أحل والحرام ما حرم الدين ما شرع والأمر ما قضى الخلق خلقه والعبد عبده وهو الله الرؤوف الرحيم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يا أبا سفيان جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم میرے محترم بھائی اور دوستو انسان کا معاملہ بڑا عجیب و غریب ہے انسان کے علاوہ جتنی مخلوق ہے وہ قناعت پسند ہے ان میں حرص کوئی نہیں ہوس کوئی نہیں انسان ایک ایسی عجب مخلوق ہے کہ یہ حرص اور ہوس سے بھرا ہوا ہے خواہشات سے بھرا ہوا ہے یہ کروں یہ کرنا چاہتا ہوں یہ مل جائے وہ مل جائے یہاں پہنچ جاؤں وہاں پہنچ جاؤں اور ایک اتنا لمبا چوڑا اس کے اندر جذبات خواہشات کا جہان ہے کہ اس کو ناپا تولا نہیں جا سکتا لیکن اس کی بہت بڑی مجبوری ہے کہ اپنی چاہتوں کو پورا کرنے کے لیے اس کے پاس اسباب بہت تھوڑے ہیں یہ صرف میرا مسئلہ نہیں آپ کا نہیں جن کے پاس اتنی دولت ہے کہ خود انہیں پتہ نہیں ہماری دولت کتنی ہے وہ بھی جو چاہتے ہیں اس چاہے کو پورا کرنے کے لیے ان کے پاس بھی اسباب کم پڑ جاتے ہیں جو وہ چاہتے ہیں فرض کرو کسی کے پاس ہر چاہا پورا کرنے کے سارے اسباب موجود ہیں تو اس کی بہت بڑی بے بسی یہ ہے کہ وہ صرف یہاں چند صبحیں چند شامیں گزارنے کے لیے آیا ہے اور پھر وہ مر جائے گا اور موت کا اس کے پاس علاج کوئی میں 1998 میں 4 مہینے کے لیے جماعت میں گیا تھا امریکہ تو میں نے ایک مضمون پڑھا کہ جو امریکہ کا سب سے مالدار آدمی ہے وہ بہت پریشان رہتا ہے آج کل پریشانی کی وجہ یہ ہے کہ وہ یہ کہتا ہے میں 50 سال کا ہو چکا ہوں اب میری پیچھے عمر تھوڑی رہ گئی ہے میں کیا کروں میں اب کیا کروں پیچھے وقت تھوڑا ہے اب اسباب کتنے ہیں کہ خود اس کو اپنی دولت کا پتہ نہیں لیکن یہاں آ کر وہ میری طرح عاجز کھڑا ہوا ہے کہ عمر کیسے بڑھاؤں تو اب یہ بات طے شدہ ہے جو اپنی چاہتوں پہ چلنا چاہیں گے وہ تھک ہار کے گر جائیں گے کہ یہاں کا نظام ایسا ہے کہ جب آدمی زیادہ لذتوں میں پڑتا ہے اور اپنے جسم کو محنت مشقت سے بچاتا ہے تو خود جسم جسے یہ لذت پہنچانا چاہتا ہے وہ خود بیمار ہو جاتا ہے اور وہ لذتوں کے پانے میں وہ معذور ہو جاتا ہے کہ
इंसानी जिस्म की बनावट मशक्कत उठाने के लिए है, ये मशक्कत ना उठाए तो बीमार होता है। लज्जतों में पड़े बीमार होता है। चाहता है, एक अमेरिकन मुझे मिला रायमंड में, मैंने कहा कैसे मुसलमान हुए? कहने लगा हर लज्जत के पीछे कोई ना कोई बीमारी है, जितनी लज्जतें मैं पूरी करना चाहता हूं जिंदगी में, उसके बाद पूरा करने के बाद कोई ना कोई खौफनाक बीमारी है। तो मैं ये सोचता था तो फिर जिंदगी का फायदा क्या, जब चाहतों पे लगे तो खुद जिस्म ही तबाह हो जाता है। तो कोई ऐसी जिंदगी है जहां हर चाह पूरा हो सकता हो? तो इसका जवाब मेरे पास नहीं था। कहने लगा मैं इंडोनेशिया गया हुआ था सैर करने, वहां एक इस्लामिक सेमिनार हो रहा था, उसमें मैं चला गया। वहां मैंने एक स्कॉलर की तकरीर सुनी, उसमें उसने आखिरत को पेश किया जो अल्लाह कुरान में बताता है, और जन्नत को पेश किया और हर ख्वाहिश का पूरा होना बताया। तो मैंने वहीं कलमा पढ़ लिया कि बस मुझे मेरा मतलब मिल गया। तो अगर हम यहां अपनी मर्जी पे चलना चाहेंगे तो बड़ी खौफनाक रुकावटें हैं। हर रुकावट दूर हो जाए तो मौत एक खौफनाक रुकावट है। मौत भी लंबी हो जाए, दूर चली जाए, तो अपनी चाहतों पे चलना खुद बेशुमार बीमारियों का इंसान को घर बना देता। तो फिर ये कहां जाए, ये क्या करें? हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बड़े निकले मेरे अरमां मगर फिर भी वो कम निकले। क्या करें आप? इंसानी इल्म ने आंख खोली 18वीं सदी में, और साइंसी मालूमात और इंसानी और ये इंसानी इल्म कायनात के छुपे हुए राजों तक पहुंचा, और उसने यूं देखा कि बस अब हम इसी दुनिया को जन्नत बना दें। और जो मजहब में एक जन्नत समझाई और बताई जाती है उसकी अब जरूरत कोई नहीं, हम इसी दुनिया को जन्नत बना देंगे, हमारे पास ऐसे ताकतवर असबाब आ चुके हैं। 100 साल के बाद पता चला कि जन्नत की बजाय दुनिया जहन्नम बन चुकी है। अपने ही अब बनाए हुए लज्जत के असबाब ने खौफनाक बीमारियों को जन्म दिया, अपने ही बनाए हुए लज्जत के असबाब ने फिजा को गंदा कर दिया, हवाएं गंदी हो गई, पानी गंदा हो गया, धरती गंदी हो गई, समंदर आलूदा हो गए, गंदगी गंदगी हर तरफ, धुएं ने और मशीनों की से निकलने वाली गैसेज ने और चिमनियों से निकलने वाले धुएं ने सारी फिजा को आलूदा करके ये बताया कि तुम तो जन्नत बनाना चाहते थे, ये तो यहीं दोजख शुरू हो चुका है। तो अब क्या रास्ता है, क्या करें? तो अल्लाह की एक, मैं अभी जब वजू कर रहा था तो ये एक अल्लाह का फरमान मेरे जहन में आया, मैं वही मैंने कहा मैं आपके सामने बात कर देता। तो बड़े अरसे के बाद मुझे अचानक वजू के दौरान ये बात याद आई। तो अल्लाह ताला यूं कहता है, अब्दी अंत तुरीद व अना उरीद वला यकूनु इल्ला मा उरीद फइन सल्लमत ली फीमा उरीद कफ़ैतुक फीमा तुरीद व इल्लम तुसल्लम ली फीमा उरीद अतअबतुक फीमा तुरीद वला यकूनु इल्ला मा उरीद। ये चंद जुमलों में मेरी आपकी सारी कहानी अल्लाह ने बयान कर दी है, और हर कामयाबी और नाकामी को अल्लाह ने खोल के बयान कर दिया है। तो मेरा अल्लाह यूं कहता है, मरी वालो कुछ तुम्हारी चाहते हैं, हम ये करना चाहते हैं, हम ये करना चाहते हैं, हम ये बनाना चाहते हैं, हम ये बनना चाहते हैं। कुछ जवानों के अंदर के जज्बे हैं, कुछ बूढ़ों की हसरतें हैं, कुछ औरतों की तमन्नाएं हैं, कुछ ताजरों के मंसूबे हैं, कुछ हुक्मरानों की अपनी बादशाहतें हैं। तो क्या मैं तुम्हारे साथ एक मामला ना कर लूं, एक वादा ना कर लूं कि जो तुम चाहते हो वो अल्लाह के बगैर नहीं हो सकता? साफ बात, जो तुम चाहते हो वो अल्लाह के बगैर नहीं हो सकता, जो अल्लाह चाहता है तुम्हारे बगैर कर देता है, इसी को तकदीर कहते हैं। अल्लाह जो चाहे कर दे। छुरी फिरौन के हाथ में है, अब दुश्मन है, फिरौन दुश्मन है, और वो मूसा ज़बह करना चाहता है, और अल्लाह ताला ने कहा मुझे ये काम नहीं करना,
तो फिरौन की छुरी 70,000 मासूम बच्चे तो ज़बह कर गई और मूसा पे ऐसी बेकार हुई कि मूसा गोद में 30 साल गुजार के चले गए। फिर यही छुरी हमें 2000 साल के बाद खलीलुल्लाह के हाथ में नजर आती है। खलील तो अपना खलील है, वो तो दुश्मन नहीं है। 4000 नबियों का बाप है इब्राहिम अलैहिस्सलाम, तकरीबन 4000 से ज्यादा ही होंगे, कम नहीं होंगे। बनू इसराइल में कुछ 4000 के करीब नबी आए, सबके बाप इब्राहिम अलैहिस्सलाम। 4000 नबियों का बाप है, खलीलुल्लाह है, और हुक्म भी खुद दिया है कि इस्माइल को जबा कर। अब छुरी फिरौन के हाथ में नहीं है, अब छुरी खलील के हाथ में है। और मूसा तो मिल न सके ना, अल्लाह ने पर्दा डाल दिया। और यहां जिसे जबा करना है वो सामने है, उसके हाथ पांव बन चुके हैं और वो तल्लाहु लिल जबीन का मंजर पेश कर चुका है। उसका माथा जमीन पर टिका हुआ है और उसकी कमर पर घुटना टेक कर कसाई की तरह सवार हैं और सर के बाल पकड़ के ऊपर उठाए हैं और यह आसमान को देख कर कहा, मेरे रब क्या तू मुझसे नाराज हो गया है कि मेरे दिल में इस्माइल की मोहब्बत ने जगह पकड़ ली है, मेरे दिल में तेरे सिवा कोई नहीं। अज़लुल आवाज़ लहौल क़ल्बि ताहिही व हवल अहब्बत मिन्हु फी सौदाइही, मेरी जितनी मोहब्बतें हैं वो दिल के बाहर बाहर हैं, मेरे दिल के अंदर तू ही तू है, अभी देख ले मैं क्या करता हूं। तू देख ले, नाराज ना हो, इस्माइल से मैंने प्यार किया है तो दिल के बाहर बाहर उसका प्यार है, मेरे दिल के अंदर तू है, तेरे सिवा कुछ नहीं है। अगर नाराज है तो माफ कर दे, अगर कोई इम्तिहान है तो पास कर दे। और छुरी जो चलाई है, एक नबी में 4000 इंसानों की ताकत होती है, एक नबी में 4000 इंसानों की ताकत होती है हर लिहाज से। तो जो चलाई है तो अल्लाह ने कहा नहीं चलनी, इसने नहीं चलना। वला यकूनु इल्ला मा उरीद, यहां वह होता है जो अल्लाह चाहता है। मासूम बच्चे की गर्दन है गोश्त पोस्त की, छुरी ने काटना तो क्या था, अल्लाह की कसम निशान भी ना डाल सकती कि अगर मैंने यहां ये किया ना तो मेरी हथेली पे निशान पड़ गया, हथेली को हथेली से यूं रगड़ा है तो ये निशान पड़ गया है। तो गर्दन पर छुरी चली और कई दफा चली, काटना तो दूर है, निशान भी ना डाल सके। वला यकूनु इल्ला मा उरीद, जो अल्लाह चाहता है वो कर देता है, जो चाहे कर दे, रोकने वाला कोई नहीं। बड़ी बड़ी कौमों को पकड़ने का इरादा किया तो उनकी सारी ताकत साजो सामान समेत पकड़ा, फिर उन्हें कोई बचा ना सका। वला यखाफ उकबाहा, कोई नहीं अल्लाह को किसी से की परवाह ना डर। हाँ अलम तर कैफ फअल रब्बुका बिआद, जाओ यमन में आद के नमूने देखो, इरम ज़ातिल इमाद, सुतूनों जैसे कद, अल्लती लम युखलक मिस्लुहा फिल बिलाद, जिन जैसा पैदा ही न किया। वह समूद, और वो कौम समूद देखो तबूक में, अल्लदीना जाबु सखर बिलवाद, जिन्होंने पहाड़ों को काट काट के घर बना दिए। वह फिरऔन, थोड़ा आगे चले जाओ मिस्र, दिल औताद, जो अपने दुश्मनों को सूलियों पे लटका देता था। ये तुम्हारे दाएं बाएं आबाद कौमें थी, इन्होंने क्या किया, अल्लदीना तगौ फिल बिलाद, ये सरकश हुए, सिर्फ सरकशी पे पकड़ नहीं आती। फअक्थरू फीहा अलफसाद, जब सरकशी हद से बढ़ जाती, जब तक बेहयाई चार दीवारी के अंदर है, गैबी निजाम खामोश रहता है, जब बेहयाई बाहर आ जाती है, जब स्क्रीन पे पाकिस्तानी नौजवान नंगे नाच देखेंगे तो अब डरो डरो कुछ होने वाला है, अब कुछ हो जाएगा। चार दीवारी के अंदर की बुराई को अल्लाह छुपाता है, लेकिन जब वो सड़क पे आ जाती है, पार्क में आ जाती है, होटल में आ जाती है, और ग्राउंड में आ जाती है, बाहर आ जाती है, स्क्रीन पे आ जाती है, और घुंघरू की छनक वो पहाड़ों को भी हिलाने लगती है, तो और मजलूम के आंसू वो अल्लाह के अर्श को हिलाने लगते हैं, तो फिर कुछ हो जाता है। और जब वो करता है तो कोई रोक नहीं सकता, वो हद से तजावुज कर गए, फिर मैंने क्या किया। फसब अलैहिम रब्बुका सौत अज़ाब, फिर तेरे रब ने अजाब का कूड़ा बरसाया। इन रब्बक लबिल मिरसाद, तेरा रब ऐसी कौमों के लिए हमेशा यही कानून लेकर बैठा हुआ है, यही दस्तूर लेकर बैठा हुआ है। जो अल्लाह चाहता है कर देता है, हो जाता है। पाक बंदी मरियम, किसी मर्द ने छूना तो बड़ी बात है, देखा भी नहीं, और अल्लाह ने कहा मुझे बेटा देना है, और जिब्रील सामने आया। फतमस्तल लहा बशरन सविया,
एक खूबसूरत जवान की शक्ल में, वो कहती अऊज़ु बिर्रहमान मिनका इन कुंत तकिया, या अल्लाह मैं पनाह चाहती हूँ, ये कौन है जो मेरे सामने आ गया है। वो कहता डरो नहीं, कौन हो, इन्नमा अना रसूल रब्बिक, मैं तो फरिश्ता हूँ, मुझे तुझसे कोई सरोकार नहीं, मैं मर्द नहीं कि औरत से दिलचस्पी हो, मेरे पास क्या लेने आए हो, ले अहब लकी गुलामन ज़किया, तेरा रब तुझे बेटा देने लगा है, हन्ना यकूनु ली गुलाम, मुझे बेटा हो सकता है, वलम यमससनी बशर, मेरी तो शादी नहीं, वलम अकु बगिया, मैं तो फाहिशा नहीं, बेटा पैदा होने का एक हलाल रास्ता है निकाह, वो मेरा हुआ नहीं, एक हराम है जिना, वो मैं कर नहीं सकती, पहले कदा लिखी पहले रब वाले मसला ही कोई नहीं, वो नजालनास, वो एक निशानी बनने वाला है अल्लाह की, वह रहमत मिन्ना, वो अल्लाह की रहमत बन के आएगा, वकान अमरम मकदिया, मरियम तेरे दुनिया में आने से पहले अल्लाह ये फैसला कर चुका था, जो अल्लाह चाहता है कर देता है, कर देता है, जो नहीं चाहता नहीं होता, नहीं होता, माशा अल्लाह कान वमा लम यशा लम यकुन, ये मेरे नबी की सुबह शाम की दुआ है, या अल्लाह जो तू चाहता है वो हो जाता है, जो तू नहीं चाहता वो नहीं होता। तो अल्लाह ताला हमारे साथ एक बात कर रहा है, काबदी अंत तुरीद व अना उरीद, एक तेरा इरादा एक तेरे रब का इरादा, जो कहता मैं ये करूं मैं वो करूं मैं ये बनाऊं मैं वो बनाऊं, लेकिन याद रख तो इन राहों पे चलेगा तो खड्डों के सिवा कुछ नहीं है, तेरा चाह पूरा होता भी जाएगा तो जिस चीज के लिए तू लज्जतें इख्तियार करता है कि मुझे अंदर का सुकून मिले मैं वो वापस ले लूंगा वापस ले लूंगा। मैं 35,000 किलोमीटर अमरीका में चला, मैंने एक चेहरा मुस्कुराता नहीं देखा, एक चेहरा खुश नहीं देखा, खोखली हंसियां खोखली मुस्कुराहटें खोखले तबस्सुम अंदर की वीरानियां चेहरों पे नजर आ रही थीं। अल्लाह की कसम हाय हाय, मेरे रब का चैलेंज है कुरान न तब्दील हो जाए, अगर नाफरमानियों में सुख और चैन होता तो कुरान बदल दो फिर, अला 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 सायरन की आवाज आ जाए, सायरन नहीं आता, सायरन की आवाज होती है तो सारे एक तरफ होना शुरू हो जाते हैं, दाएं बाएं होना शुरू, ये अला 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 ये सायरन है, कुरान किताब नहीं है, कुरान कलाम है, फिर उसको लिखा गया है तब वो किताब है, ये जीती जागती हस्ती का बोल है जिसमें उतार भी है चढ़ाव भी है नरमी भी है सख्ती भी है, जिसमें लताफत भी है जिसमें हैबत भी है जलाल भी है जबरूत भी है जमाल भी है, हर शय के नमूने इकट्ठे कर दिए अल्लाह ने अपने कुरान में, कहा अला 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 सायरन की आवाज, सुनो सुनो सुनो, जाओ ढूंढो ढूंढो, शराब में चैन ढूंढो, औरत में चैन ढूंढो, कुर्सी इक्तदार में चैन ढूंढो, नई नई महफिलों में बड़े बड़े होटलों में रातें गुजारकर सुकून की तलाश करो, यूरोप में जाओ अमेरिका में जाओ अफ्रीका में जाओ, हसीन चेहरों को अपने पहलू में बिठाओ, अपने पहलू को सजाओ, दौलत के ढेर अंबार लगाओ, सोने चांदी की कुर्सियों पर बैठो, सोने की मसहरियां जरबख्त की तारों से बने हुए चादरों के और कीम खाब के खूबसूरत, तुम बिस्तरों पे सो, फूलों की सेज बना के सो, पूरी दुनिया के राग रंग सुनो, दुनिया के बेहतरीन मौसीकार बुलाओ, उनके गाने सुनो, कहीं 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 तुम्हें चैन मिल जाए तो मुझे अल्लाह कहना छोड़ देना, बेज़िक्रिल्लाह तत्मईन्नुल क़ुलूब, बेज़िक्रिल्लाह तत्मईन्नुल क़ुलूब, मेरी याद ही चैन का सबब है, मेरी याद ही चैन का सबब है, मेरी याद ही अंदर के सुकून का सबब है, जाओ खुली छुट्टी है, जो करना चाहते हो करो, लौट के मेरी तरफ ही आओगे या गफलत की मौत मर जाओगे। मेरे भाइयों, जब हम अल्लाह की चाहतों को तोड़ते हैं, जब हम अल्लाह की चाहतों को तोड़ते हैं तो फिर अल्लाह के दो निजाम हैं, एक काफिर के लिए एक मुसलमान के लिए, काफिर के लिए काफिर के लिए है, काफिर के लिए है ज़रहुम यखुदू व यलअबू, छोड़ दो इन्हें और नशा करने दो, इन्हें और मजे करने दो, अजब बात, हमें तो किसी से दुश्मनी हो तो फौरन मारते पकड़ते हैं, और अल्लाह का जो बड़ा दुश्मन है कहता है और दे दो और दे दो और दे दो, फलम्मा नसू मा ज़क्करू बिही फतहना अलैहिम अबवाब कुल्ली शय, और दे दो, मन कान युरीदुल हयात अद्दुनिया व ज़ीनतहा नुवफ्फी इलैहिम अमालहुम फीहा व हुम ला युबख़सून, और दे दो और दे दो, इनकी दुनिया खूबसूरत कर दो, इनकी दुनिया जन्नत बना दो, इनके ज़ाहरी नमूने आराम चैन सुकून के बना दो, भर दो दे दो दे दो, ये काफिर के लिए है, ज़रहुम छोड़ दो, ज़रनी वल मुकज़्ज़िबीन, ज़रहुम यखूदू व यलअबू,
ذرني والمكذبين اولي النعمة ومهلهم قليلا ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا ذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون ذر میرے نبی چپ کر انہیں موج کرنے دے تیرے پاس تو ٹوٹا پیالہ بھی نہیں اور تیرا دشمن ایران کا بادشاہ سونے کے پیالے میں انگوری شراب پی رہا ہے تیرے پاس کھانے کو جو کی روٹی نہیں ہے اور تیرا دشمن روم کا بادشاہ سونے کے برتنوں میں وہ بھنے ہوئے گوشت کھا رہا ہے اور پتلی رقیق میدے کی روٹی کھا رہا ہے انہیں کرنے دو ان کے لیے کیا قانون ہے کہ اکٹھا پکڑوں گا ایک دم پکڑوں گا ایک دم حتی اذا فرحوا بما اوتوا اخذناهم بغتة فاذا هم مبلسون پھر ان پر اچانک پکڑ آئے گی اچانک وہ اصل پکڑ کافر کے لیے موت کے بعد ہے دنیا میں چھٹی ہے ہاں اگر کافر کی چھٹی ختم کرنی ہے دنیا میں تو پھر انہیں دعوت دو تبلیغ کا کام کرو تبلیغ کا کام کرو گے تو سارا باطل دنیا میں اللہ توڑ کے دکھائے یہ تمہاری نمازوں سے نہیں ٹوٹے گا تم بیت اللہ کے پردے پکڑ کے دعائیں کرو امام کعبہ کتنا روتا ہے ہر سال دعا میں اور آنے والی رات اور تاریخ ہو جاتی ہے آنے والا دن اور ظلمتوں سے بھر جاتا ہے کہ اللہ کا قانون ہے قانون کو توڑو گے تو تمہاری دعاؤں اللہ چاہے تو کر دے جب چاہے کر دے لیکن اس کا قانون ہے کہ وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا تم نے سارے باطل کی طاقت کو توڑنا ہے تو جاؤ تبلیغ کا کام کرو دعوت دو یہ کوئی صرف تبلیغی جماعت کا ٹھیکہ تو نہیں ہے کہ تم صرف سیاست کرو کاروبار چمکاؤ اور کچھ غریب لوگ بستر اٹھا کے دھکے کھائیں اللہ تمہیں پریشان کر دے گا تمہاری دنیا میں تو ایک قانون کافر کے لیے ہے کہ انہیں چھوڑ دو سارا قرآن سے بھرا پڑا ہے کہ ان کے لیے مہلت کا قانون ہے مہلت کا قانون ہے اگر ہم بگڑیں گے عبدی انت ترید وانا ارید ولا یکون الا ما ارید میں جو چاہتا ہوں وہ ہو جاتا ہے میں جو کہہ رہا ہوں وہ تو کر دے وہ تو کر دے میں جو چاہتا ہوں وہ ہو جاتا ہے جو تو چاہتا ہے وہ نہیں ہوتا اگر تو اپنی چاہتیں پوری کرنا چاہتا ہے تو یہ کر جو میں کہہ رہا ہوں وہ تو کر دے پھر جو تو کہے گا وہ میں کر دوں گا یہ ہے قانون پورا آپ کو جملہ سنا دیا کہ میں یہاں وہ ہوتا ہے جو میں چاہتا ہوں میں نے یہ اللہ کا فرمان کئی دفعہ بیان کیا لیکن دل کے دورے کے بعد یہ جیسا مجھے سمجھ میں آیا ہے یہ پچھلے 40 سال میں بھی سمجھ میں نہیں آیا کہ جو اللہ چاہتا ہے کر دیتا ہے میں 20 سال سے ایک وقت کھانا کھاتا ہوں 5 کلومیٹر پیدل چلتا ہوں 1.5 گھنٹہ یوگا ایکسرسائز کرتا ہوں اور یہ لوگوں مولوی تو ویسے بدنام ہے کھامن دے وقت تک اسی کٹ دو زیادہ تباہی پھیر دیتے ہو دسترخانوں پر تم لوگ اور بدنام مولویوں کو کرتے ہو کھا کھا تم تباہی پھیر دیتے ہو میرا ہاتھ کبھی بے قابو نہیں ہوا دسترخوان پہ کبھی بھی لیکن اللہ نے مجھے ایسا دل کا دورہ بھیجا کہ دل کے 4 خانے ہوتے ہیں کسی ایک پہ اٹیک ہوتا ہے میرا 4 پہ تھا جب 4 پہ تو آدمی مر جاتا ہے نہیں بچتا تو 4 پہ اٹیک ہوا اور اتنا خوفناک ہوا کہ 9 ڈاکٹر کھڑے تھے میرے چاروں طرف چاروں مایوس کھڑے تھے میرا سگا بھائی دل تک کا ڈاکٹر ایک طرف کھڑا ہو کے پیچھے کھڑا ہو کے رو رہا تھا کہ میرا بھائی اب نہیں بچے گا ولا یکون الا ما ارید تو کر لے 20 سال ایکسرسائز بھی اور پیدل بھی اور کھانے کی احتیاط بھی جب میں ارادہ کروں گا تجھے گرا کے دکھا دوں گا مجھے یہ جملہ بڑا میرے رب کا سمجھ میں آیا اگر تقدیر کا یقین نہ ہوتا میں پاگل ہو جاتا کہ میرے ساتھ ہوا کیا نہ تو زندگی بھر کبھی میٹھا نہیں کھاتا مٹھائیاں نہیں کھاتا دیسی شکر استعمال کرتا ہوں یا شہد کا شربت پیتا ہوں یہ شربت نہیں پیتا یہ گوشت نہیں پیتا کسی نے بہت مجبور کیا تو ایک گھونٹ پی کے رکھ دیا بس بھوک نہ ہو تو سارا جہاں منت کر لے ایک لقمہ میرے اندر نہیں جاتا صاف انکار کرتا ہوں ولا یکون الا ما ارید طارق جمیل ہوتا وہ ہے جو اللہ چاہتا ہے اور جب سارے ڈاکٹر مایوس ہو گئے کہ اب اس سے بچنے کی کوئی شکل نہیں اب موت ہے خود میرے بھائی کے منہ سے نکلا اب اللہ کچھ کرے تو کرے ہمارے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے تو جب ساری میڈیکل سائنس نے کہا کہ اب یہ مریض مرے گا نہیں بچے گا اس کے دل کے 4 چیمبر ہٹ ہو چکے ہیں تو میرے اللہ نے کہا نہیں ولا یکون الا ما ارید ہوتا وہ ہے جو اللہ چاہتا ہے مجھے ابھی زندگی دینی ہے مارنا نہیں ہے میرے دل میں اتر گئی یہ بات کہ کوئی نہ کسی کو مار سکتا ہے نہ دھماکے نہ بم نہ بارود نہ گولے نہ دہشت گردی نہ بیماری نہ کینسر نہ دل کا دورہ اللہ ہی ہے جو زندگی دیتا ہے اور موت دیتا ہے
वला यकून इल्ला मा उरीद, ये वहां वो होता है जो अल्लाह चाहता है। तो अगर तुम मरी वाले अपनी चाहतों को पूरा करना चाहते हो तो अल्लाह कहता था इन सल्लम तलीफी मा उरीद कफई तो कफी मा तुरीद, तुम वो करो जो मैं चाहता हूं फिर वो कर दूंगा जो तुम चाहते हो। और अगर तुम ऐसा ना करोगे वइल्लम तुसल्लिम ली फीमा उरीद, अगर तुमने ऐसा ना किया अतअबतुका फीमा तुरीद वला यकूनु इल्ला मा उरीद, फिर मैं तुम्हारी चाहतों में तुम्हें जलील कर दूंगा, तुम्हें थका दूंगा, तुम्हें वीरान कर दूंगा। एक कानून काफिर का है, काफिर का है, वो सड़कों पर जिना कर रहे हैं कुछ भी नहीं है, वो उनका माल भी बढ़ रहा है, रिस्क भी बढ़ रहा है, ताकत भी बढ़ रही है, इक्तदार भी बढ़ रहा है, तुम्हारी दुकानें गिर रही हैं, तुम्हारे घर गिर रहे हैं, हुक्मरान निकम्मे, बारिशें बेमौसम, पैसा वकीलों के पास। मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा या अल्लाह जब तू नाराज हो जाता है अपने बंदों से तो उसकी निशानी क्या है, अगर तू पाकिस्तान वालों से नाराज है तो निशानी क्या है? तो अल्लाह ताला ने फरमाया उम्थिरु अलैहिम इब्बाना हसादहिम व अमनहु इब्बाना ज़रअहिम व अज्अलुल मुल्क फी सुफहाइहिम वल माल फी बुखलाइहिम। मूसा, जिन मुल्क वालों से मैं नाराज होता हूं वहां बारिशें बेवक्त कर देता हूं और हुकूमत बेवकूफ और निकम्मे इंसानों को देता हूं और पैसा बखीलों को देता हूं जो गिन गिन के खुश होते रहें, खर्च न करें। हाय हाय हाय, अल्लाह के नबी ने फरमाया बखील जितना मर्जी इबादत गुजार हो जाए जन्नतुल फिरदौस में नहीं जा सकता। बाकी फराइज पूरे करे, जकात दे और फिर गुनाहों से बचे तो जन्नत में चला जाएगा, लेकिन अल्लाह ने कहा मेरी इज्जत और जलाल की कसम जन्नत और फिरदौस में बखील कदम भी नहीं रख सकते। फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया या अल्लाह जब तू खुश होता है तो फिर उसकी क्या निशानी, तो पाकिस्तान वालों से खुश हो गया है तो कैसे पता चलेगा, कोई रब्ता तो है नहीं, कोई टेलीफोन तो है नहीं, तो सामने तो है नहीं, तो क्या उसकी निशानी होगी कि हमें पता चले क्या अल्लाह पाकिस्तान मरी वालों से राजी है? तो अल्लाह ताला ने फरमाया उम्तर अलैहिम इब्बाना ज़रअहिम व अमनहु इब्बाना हसादहिम व अज्अलुल मुल्क फी खुलमाइहिम वल माल फी सुमहाइहिम। ए मूसा, जिस देश से मैं राजी होता हूँ उन पर बारिश मौके की करता हूँ, जब जरूरत होती है करता हूँ, जब नहीं होती तो बादलों को हटा देता हूँ, और दूसरा काम क्या करता हूँ, मैं हुकूमत नेक और समझदार लोगों को देता हूँ। हुक्मरान का सिर्फ नेक होना काफी नहीं है, समझदार होना भी जरूरी है, और हलीम उसको कहते हैं जो नेक भी हो समझदार भी हो। अब्बासी खिलाफत जब बर्बाद हुई मुस्तासिम के हाथों, आखिरी खलीफा जिस पर हलाकों ने चढ़ाई की और 15 लाख तहते किए, मुस्तासिम रात का शब बेदार और दिन का रोजेदार बादशाह था, बेवकूफ था, बेवकूफ। तो जब अल्लाह राजी होता है तो कहता मैं बारिशें करता हूं मौके पर, हुकूमत देता हूं नेक जमा समझदार, समझदार ना हो तो नेकी उसको इज्तमाही काम में क्या काम देगी, लिहाजा समझदार भी होगा नेक भी होगा। और पैसा सखियों को दूंगा जो माल लुटा के खुश होंगे। अल्लाह का मैं ऐसों को पैसा दूंगा जो लगा के खुश होंगे, बचा के नहीं खुश होंगे। औलादों के मंसूबे, पोतों के मंसूबे, क्या बेवकूफ दीवाने। तो ऐ मूसा, गोया जबान हाल कह रही कि मैं पाकिस्तान वालों से आजकल नाराज हूं, मैं इनको बारिशें बेमौका दे रहा हूं, मैं इनको हुक्मरान निकम्मे जालिम बदबख्त बेवकूफ इंसान बना रहा हूं, और मैं पैसा पाकिस्तान के बकीलों को दे रहा हूं जो अपने इशरत कदे तो तामीर करेंगे, गरीब को देखकर एक रुपया के लिए भी उनकी मुट्ठी न खुलेगी। तो जब मैं और आप जब अल्लाह का निजाम तोड़ेंगे तो हमारे साथ क्या होगा? काफिर का मैंने बता दिया, डरो हम छोड़ दो मजे करने दो, हमारे साथ क्या होगा? तो कुरान की एक आयत दूसरी भी, वलनुज़ीक़न्नहुम मिनल अज़ाबिल अदना दूनल अज़ाबिल अकबर लअल्लहुम यरजिऊन। मैं इन्हें छोटे छोटे अजाब दूंगा, बड़े अजाब नहीं दूंगा, ताकि ये मेरी तरफ लौट आए, ताकि ये मेरी तरफ लौट आए। बड़ा अजाब क्या है? जहन्नम। कबूल नहीं, वो नहीं दूंगा, उससे बचाने की कोशिश करूंगा कि ये जहन्नम से बच जाएं, और ये जो नाफरमानियां कर रहे हैं इनकी मैं यहीं सजा दे दूं, यहीं सजा दे दूं। तो तुम हुकूमत के खिलाफ स्ट्राइक ना करो,
तुम सारे मरी वाले मिलकर तौबा करो। जब खोखे वाले नमाज नहीं पढ़ते थे तो तुम्हें क्यों ना ख्याल आया कि इनको हम समझाएं कि कहीं अल्लाह का आजाब ना आ जाए। जब वो झूठ बोल के सौदा बेच रहे थे तो उसको क्यों ना ख्याल आया कि अल्लाह का आजाब किसी वक्त आ सकता है। जब होटलों में पेशावर औरतें आकर ठहरती थी और तुम होटल वालों को पता होता था कि ये पेशावर ठहरी हुई हैं, तुमने क्यों ना उनका सद जवाब दिया, तो तुम्हारे स्पाइकों से काम नहीं बनेगा, तुम्हारे जलसे जुलूसों से काम नहीं बनेगा। मैं तुम्हें रास्ता बता रहा हूं, अल्लाह की कसम तुम करो अगला दिन अल्लाह तुम्हारे साथ होगा। तुम सारे मरी वाले इज्तमाई तौबा करो, अल्लाह के आगे रोवो, हाल तो अल्लाह भेजता है। एक अल्लाह के नेक बंदे फरमाया करते थे, मैं जब अपने घोड़े पे सवार होता हूं और वो कूदने लगे तो मैं सवारी से उतर के सोचने लगता हूं आज मैंने कौन सा गुनाह किया जो मेरा घोड़ा बिदक रहा है। जब मुझे ख्याल आता है वो फला गुनाह तो ने किया है, मैं उस पर इस्तिगफार करता हूं, फिर सवार होता हूं तो मेरा घोड़ा वो बाद सभा बन जाता है। मा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम, जो तुम पे मुश्किल आ रही है तुम्हारे अपने हाथों की कमाई है, तुम्हारे गुनाहों की सजा है। यहां नून लीग बैठा दो, काफ लीग बैठा दो, पीपल पार्टी बैठा दो, ये तो सब जालिम हैं, बदले हुए चेहरे हैं, सब जालिमों का टोले हैं, और ये उस वक्त तक जुल्म करते रहेंगे जब तक मैं और आप अल्लाह के नाफरमान रहेंगे। तुम अल्लाह को मनाओ, तुम अल्लाह के आगे रोगो। वो बुढ़िया नहीं रोई थी अल्लाह के सामने, बनी इसराइल की बुढ़िया थी, गई हुई थी बाहर, बादशाह महल बना रहा था, महल बनते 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 मुकम्मल हुआ तो उसका एक कोना बुढ़िया के झोंपड़े तक चला गया। तो एक दिन वो जब उसके मुआयना के लिए निकला तो देखा तो साथ ही झोंपड़ा, कहा ये किसका झोंपड़ा है हमारे महल की शान शौकत को घटा रहा है, कहा ये एक बुढ़िया का, इसे बुलडोज कर दिया जाए, इसे गिरा दिया जाए, और तुम्हारे भी तो कर रहे हैं, इसे गिरा दिया जाए। तो उन्होंने गिरा दिया, जब गुड़िया थी नहीं, जब वो वापस आई तो उसने देखा उसका घर मलबे का ढेर, तो वो कहने लगी ये मेरा घर किसने गिराया है, कहे बादशाह ने हुक्म दिया गिरा दिया है। तो वो मलबे के ढेर पर बैठ गई और यूं झोली फैलाई, कहने की मेरे आका मैं तो मौजूद नहीं थी, तू तो मौजूद था। आए अर्श हिल के रह गया, फरिश्ते थर्रा उठे, अल्लाह की गैरत को जोश आया, मेरे मौला मैं तो नहीं थी, तू तो था, तू कहां चला गया, मेरा तो तेरे सिवा है कोई नहीं। इतने में बादशाह की सवारी निकली तो वो बुढ़िया बैठी अल्लाह से बातें कर रही थी, तो उसने कहा ये कौन है, कहा ये वही घरवाली है। उन्होंने कहा अम्मा क्या कर रही हो, कहा तेरे घर के गिराने का इंतजाम कर रही हूं। तो उसने जोर से कहका लगाया, कहा मेरे घर को कौन गिराएगा। रात को जब अपने घर में सोया, सारे पहरेदारों समेत अल्लाह ने सबको जमीन के अंदर धंसा दिया। जलसे ना करो, जुलूस ना निकालो, ये सियासी लोगों के हाथों बेवकूफ ना बनो, सारे मसलों की दौड़ लगाओ, सब अल्लाह के सामने माफिया मांगो, सब इज्तमाई तौबा करो, करने वाला तो अल्लाह है। करने वाला अल्लाह है, ला इलाहा इल्लल्लाह में यही तो समझाया है, ला ला ला, कोई कुछ नहीं ला, किसी का कुछ नहीं ला, कोई कुछ नहीं कर सकता ला इला, कोई इज्जत नहीं दे सकता ला इला, कोई दलील नहीं कर सकता ला इला, कोई घर नहीं गिरा सकता ला इला, कोई रिस्क नहीं घटा सकता ला इला, कोई जिंदगी नहीं दे सकता ला इला, कोई मौत नहीं दे सकता ला इला, कोई बुलंद नहीं कर सकता ला इला, कोई पस्त नहीं कर सकता ला इला, कोई तुम्हारे खोखे नहीं गिरा सकता ला इला, कोई तुम पर आफत नहीं ला सकता ला इला, कोई तुम्हारे बाजारों को महंगाई से नहीं भर सकता ला इला, इल्लल्लाह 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 इल्लल्लाह, अल्लाह ही बनाता है, अल्लाह ही गिराता है, अल्लाह ही उठाता है, अल्लाह ही देता है, अल्लाह ही लेता है, अल्लाह ही मारता है,
अल्लाह ही जिंदगी देता है, अल्लाह ही हिफाजत करता है, अल्लाह ही बरकतें लाता है, अल्लाह ही महंगाइयां उठाता है, अल्लाह ही महंगाइयां लाता है, अल्लाह ही मोहब्बतें लाता है, अल्लाह ही नफरतें लाता है, अल्लाह ही हिफाजत के निजाम चलाता है, अल्लाह ही मौसम पे बारिशों को लाता है, अल्लाह ही जमीन के सीने को चाक करता है, अल्लाह ही दाने को फाड़ता है, अल्लाह ही गुठली को चीरता है, अल्लाह ही कोंपल को निकालता है, अल्लाह ही उसे तना बनाता है, अल्लाह ही उस पर शाखें लाता है, अल्लाह ही उस पर फूल लाता है, अल्लाह ही उस पर खुशे लगाता है, अल्लाह ही उस पर फल लाता है, अल्लाह ही उसमें रंग भरता है, अल्लाह ही उसमें खुशबू भरता है, अल्लाह ही उसमें जायके भरता है। ला ला ला, जो ला कहा वो ला हुआ, वो ला भी उसमें ला हुआ, जिस ला हुआ फिर ला हुआ, फिर क्या हुआ, अल्लाह हुआ। तो मैं आपको एक नुस्खा देगा सासी लोग, ये खुद भी जालिम है तुम्हें भी जुल्म करवा रहे हैं, ये खुद जालिम है तुम्हें जुल्म कर, इन बेवकूफों के हाथे में चढ़ो। तो मैं तुम्हें रास्ता बता रहा हूँ, जलसे छोड़ दो, जुलूस छोड़ दो, स्ट्राइकें छोड़ दो, मस्जिदें भर दो, कोई रातों को उठ के अल्लाह के सामने झोलियां फैलाओ, कोई तौबा करो, कोई मांगो अल्लाह से, जब अल्लाह करेगा तो कोई रोकेगा। मैं जो तुम्हारे लिए रहमत का दर खोलूं तो कोई बंद कर लेगा? अल्लाह हमसे पूछ रहा है, वमायम सिक, और मैं बंद कर लूं फिर कोई खोलेगा? फला मुरसल लहु मिन बादे, फिर कोई खोलेगा? कोई खोल सकता है? काफली खुलवा देगी, पीपल पार्टी खुलवा देगी, नून लीग खुलवा देगी, ये सब चोरों के मुख्तलिफ नाम है। इयम सस्कल्लाह बदर फला काशफ लहु इल्ला हु, अगर मैं मरी वालों को मुसीबत में पकड़ लूं तो कोई है अल्लाह के सिवा छुड़ाने वाला? कोई है? मैं पाकिस्तान वालों को पकड़ लूं तो कोई है अल्लाह के सिवा छुड़ाने वाला? वही यूरित का बेखैर फला रद्दल फजले, और अगर मैं भलाई का इरादा कर लूं तो मेरे फजल को कौन रोक सकता है? मेरे भाइयों, अल्लाह से सुलह करो। और ये जो छोटे छोटे अजाब हैं, अगर इसी गफलत में मौत आ गई तो मौत के बाद का अजाब बड़ा खौफनाक है। वला अजाब अलाखरत अखजा फहुम ला युनसरून फयअज़्ज़बुहुल्लाहु अलअज़ाब अलअकबर, अजाब अकबर यस्लम नार अलकुबरा, बड़ी खौफनाक आग है। दो आदमी सबसे खौफनाक अजाब पाने वाले हैं, एक सूद खाने वाला, एक कत्ल करने वाला। मरी में बैंक कोई नहीं है, उसमें रखा हुआ पैसा हिंदुओं का है, यहूदियों का है, ईसाइयों का है। सेविंग अकाउंट सिखों ने खोले हैं यहाँ, सेविंग अकाउंट दहरियों ने खोले हैं यहाँ, सूद के अकाउंट किसके खुले हुए हैं? इधर अल्लाह से ऐलान जंग है तो तुम्हारे जलसे जुलूसों से क्या होगा? अल्लाह से सुलह करो। जनरेटर है भाई? 99 नाम अल्लाह के जो एक रिवायत में आते हैं, ये 99 नहीं है। जैसे अल्लाह ला महदूद है, उसके नाम ला महदूद हैं, ये 99 नाम अल्लाह के नबी ने फरमाया, ये अल्लाह के 99 नाम ऐसे हैं जो इनका ख्याल करे, जो इनको तसव्वुर में रखे, जो इनको दिल दिमाग में बसाए, फिर इनकी रियायत करके जिंदगी गुजारे तो जन्नत में दाखिल हो जाएगा। अल्लाह के इन 99 नामों में सिर्फ एक नाम गजब का है, अल मुंतकिम, बस। 98 नामों में रहमत है, किबरियाई है, जलाल हैबत है, गुस्से और कहार, गुस्से वाले को नहीं कहते, हमारी उर्दू में कहार तो बड़ा काहिर आदमी है, गुस्से वाला है, या बड़े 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 जबर वाला है, नहीं, कहार का मतलब है गालिब आने वाला। अलजाबर, जाबर का मतलब उर्दू में और है, अरबी में और है, जाबर का मतलब है टूटे को जोड़ने वाला। तो मेरे भाइयों, अपने अल्लाह से सुलह करो। अल्लाह हमें एक तरीका बता रहा है, दुनिया वालों के जुल्म से बचने का एक अमल बता रहा है, एक अमल, कहिए इस काम पे खड़े हो जाओ कि इसके साथ तुम्हारे सारे बाकी दीन भी जिंदा होगा, और तुम मनसब सफारत पर आओगे, और तुम मेरी हिफाजत में आ जाओगे। एक काम शुरू कर दो, एक तो तौबा करो। क्यों भाई, तौबा करते हो? ये मसला इस्तेमाल, मैं तो हर जगह कहता हूँ आखिर में, भाई तौबा करो,
हुकूमतों के खिलाफ जलसे जुलूस छोड़ दो, जहाँ से काम होने हैं वहाँ जाओ, वहाँ जाओ, उसके सामने आंसू बहाओ, उसके सामने रोगो धोगो। तो मसले तो अल्लाह हल करता है, निजाम तो अल्लाह बनाता और चलाता है। तुम्हारी तौबा पर अल्लाह निजाम बदलेगा, तुम्हारी तौबा पर अल्लाह का गैबी निजाम हरकत में आएगा। तौबा करते हो, कहो या अल्लाह मेरी तौबा, फिर कहो या अल्लाह मेरी तौबा, फिर कहो या अल्लाह मेरी तौबा। अब अल्लाह की रहमत भी सुनो, वो यूं कहता है मेरा बंदा तो इतने गुनाह कर कि मरी के पहाड़ों को छुपाता हुआ, सात बर्र आजम को छुपाता हुआ, फिर तय बताए उनको रखता हुआ, अपने गुनाहों को ऊपर ले जा, चांद तारों को भी ढक दे, खला फजा को भी ढक दे, फिर आसमान की छत के साथ अपने गुनाहों को लगा दे। इतने गुनाह करने के लिए क्यामत तक की उम्र भी हो तो नहीं हो सकते हैं। एक इंसान नहीं, सारी आदम की औलाद भी करे तो नहीं कर सकती है। लेकिन मरी का एक आदमी जो इतने गुनाह कर चुका था कि आसमान की छत को पहुंचे, फिर उसने सिर्फ एक दफा कहा या अल्लाह मेरी तौबा, तो अल्लाह कहता जाओ मैंने सारे माफ कर लिए। तौबा में ऐसा जोरदार है। बनु इसराइल में एक नौजवान है, उसका नाम है किफल। हर रात नई लड़की उसके पहलू में आती है, हर रात। एक रात एक लड़की को लेकर आया, उसके पैसे अदा किए 60 दीनार, जो आज सोने का रेट चल रहा है इसके मुताबिक 60 दीनार कोई 7-8 लाख रुपया बनता है। 7-8 लाख रुपया एक रात के लिए देने वाले पाक के पास रिस्क कितना होगा, और उसकी बदमाशी कहां तक पहुंच चुकी है। जब वो कमरे में दाखिल हुआ तो उसने देखा वो लड़की बैठी रो रही है। तो किफल ने पूछा क्यों रो रही हो, अपनी मर्जी से आई हो? उसने कहा मैं इस बात पर रो रही हूं, मैं पेशावर नहीं हूं, मुझे भूख ने यहां तक पहुंचाया है। मेरी बात गौर से सुनो, जब मालदार लोग जकात नहीं देते तो गरीबों की बेटियां नीलाम हो जाती हैं, इज्जतें नीलाम हो जाती हैं। कहा मैं इज्जतदार हूं, मैं पेशावर नहीं हूं, मुझे भूख ने यहां तक पहुंचाया। तो पता नहीं किफल की क्या आया वो लम्हा और वो कैफ, वो एकदम थर्रा गया और उसके आंसू बह पड़े। उन्होंने कहा जिस इज्जत के साथ आई थी उसी इज्जत के साथ चली जा, और मैं बहुत कुत्ता इंसान हूं, मैं तेरे आंसुओं के तुफैल तौबा करता हूं, तो मेरे लिए दुआ कर दे अल्लाह मेरी बख्शिश कर। वो लड़की इज्जत के साथ, और पैसे भी उसको हदिया कह, तुझे हदिया, बहुत बड़ी दौलत है, 60 दीनार आज से 4000 साल पहले। वो खुशी खुशी घर जाती है, पीछे किफल को नहीं पता मेरे साथ क्या होने वाला है। चंद लम्हों के बाद किफल मर जाता है, भरपूर जवानी है। और अगर ये कल मुर्दा हालत में मिलता है तो कोई इसका जनाजा पढ़ने नहीं आएगा, कोई उसको गुसल कफन देने नहीं आएगा, जो किफल की रातें थीं, जो किफल के दिन थे। तो कोई ऐसा ना होता क्या होता जो किफल के लिए जाके जनाजे का बंदोबस्त करता, तो मैं उस रब पे कुर्बान जाऊं जिसने किफल की सारी जिंदगी की खताओं को सिर्फ मौत से चंद लम्हे पहले कैसे माफ किया, और किस सतह तक माफ किया। जब सुबह हुई तो लोगों ने किफल के घर पर लिखा हुआ देखा, इन अल्लाह कद गफर है किफले, ए लोगो अल्लाह किफल को माफ कर चुका है। ये लिखवाने का क्या मतलब था, कि अब वो मेरा दोस्त बन चुका है, जाओ जनाजे का इंतजाम करो, जाओ जाओ जाओ, उसके लिए कुछ करो कि मैं उसे माफ कर चुका हूं। अल्लाह का माफ करना इतना जबरदस्त है। तो मेरे भाइयों, अपने अल्लाह अल्लाह के वास्ते अल्लाह से ताल्लुक बनाओ, अल्लाह से ताल्लुक बनाओ। अल्लाह से ताल्लुक बनाने का रास्ता हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाकीजा जिंदगी है। अल्लाह और न बाजार से मिलेगा, न दुकान से मिलेगा, न किसी दरवाजे से मिलेगा, एक ही दर है, बस एक ही दर है, बस जैसे ला इलाहा इल्लल्लाह, कोई माबूद नहीं अल्लाह के सिवा, ऐसे ही कोई रास्ता नहीं अल्लाह तक पहुंचने का, कोई तरीका नहीं अल्लाह तक पहुंचने का, कोई सबील नहीं अल्लाह को मनाने का, सिर्फ एक ही है, वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह के रसूल की पाक जिंदगी अपनी जिंदगी बनाओ। ये कलमे के साथ जुड़ा हुआ ऐलान कर रहा है, पहाड़ी हो या मैदानी हो, शहरी हो या देहाती हो, अरब हो या अजम हो, उसे मोहम्मद ही बनना पड़ेगा तब अल्लाह तक पहुंच सकता है। हमारे नबी मेराज पे बात कर रहे हैं अपने मौला से, मेरे रब
تُو نے ابراہیم کو خلیل بنایا، موسیٰ کو کلیم بنایا، داود کو لوہا نرم کر کے دیا، سلیمان کو ہوا تابع کر کے دی، عیسیٰ علیہ السلام ان کو مردے زندہ کر کے دیے۔ فَمَاذَا جَعَلْتَ لِي، میرے لیے کیا ہے؟ تو میرے رب نے اپنے حبیب سے کہا، اَوَلَيْسَ قَدْ آتَيْتُكَ أَفْضَلَ مِنْ ذَلِكَ كُلِّهِ، میرے حبیب میں نے تمہیں وہ دیا ہے جو نہ خلیل کو دیا نہ کلیم کو دیا نہ داود کو دیا نہ سلیمان کو دیا نہ عیسیٰ کو دیا۔ یا اللہ وہ کیا ہے؟ یا اللہ وہ کیا ہے کہ میرے محبوب وہ یہ ہے، اللہ ذکرت اللہ ذکرت معی، قیامت تک تیرا میرا نام اکٹھا رہے، جدا نہیں ہو سکتا، میرے نام کے ساتھ تیرا نام گونجے گا۔ جہاں توحید گونجے گی وہاں رسالت گونجے گی، وہ توحید مردود ہے جو تیری رسالت کے بغیر ہوگی۔ اللہ کے نبی پر دشمنوں کا گھیرا تھا، اللہ کے نبی کو دشمنوں نے گھیرا ہوا تھا، آپ پر پہرا لگتا تھا، رات کو سوتے ہوئے پہرے دار ہوتے۔ ایک آیت آئی، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالته واللہ یعصمک من الناس۔ اے میرے محبوب، میں نے تیرے ذمہ ایک کام کیا ہے کہ تو میرا پیغام پہنچاتا رہے، پہنچا نہیں بلغ، پہنچاتا رہے، پہنچائے جا، پہنچائے جا، میرا پیغام پہنچائے جا، اس میں کوئی کمی نہ کر۔ میں کیا کروں گا؟ واللہ یعصمک من الناس، لوگوں سے بچانا یہ میرے ذمہ ہے، میں تمہیں لوگوں کی سے استبداد سے ظلم و ستم سے میں بچاؤں گا۔ یہ آیت رات کو مدینے میں اتری، آپ فوراً باہر نکلے۔ آج پہرے پر کون ہے؟ رات کا اندھیرا، آج پہرے پہ کون ہے؟ پہرے دار بولے، جی میں ہوں ساتھ، آج میری باری ہے۔ کہ میرے بھائی جا گھر میں آرام سے جا کے سو جا، میری حفاظت کا میرے اللہ نے وعدہ کر دیا۔ تو اس آیت میں ایک پیغام ہے، اگر تم اپنے گھروں کو بچانا چاہتے ہو، اپنے ملک کو بچانا، کھوکھا پھوٹ جانا تو کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے، تو ملک جانے کے مسئلے ہو رہے ہیں، یا تو ملک ہاتھوں سے جا رہا ہے، یا تو پوری امت ہاتھوں سے نکلی جا رہی ہے، ساری امت، صرف ایک پاکستان کا مسئلہ نہیں، ساری امت مسلمہ وہ آدھا کے نرغے میں ہے۔ تو صرف ایک کھوکھا پھوٹ جانا تو کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے میرے بھائیو، تم ایک چنگاری کو روتے ہو، یہاں چمن جلنے کو ہے۔ آئے ہائے ہائے، یہ پکار سارے چمن میں تھی، وہ سحر ہوئی، وہ سحر ہوئی، میرے آشیاں سے دھواں اٹھا تو مجھے بھی اس کی خبر ہوئی۔ اللہ ایک تمہیں نسخہ دے رہا ہے، اے میرے محبوب تو دعوت کا کام کر، تیری حفاظت میں کروں گا۔ اللہ کہنے میں جاؤ پہرے دارو، سو جاؤ، آج کے بعد مجھے تمہارے پہرے کی ضرورت نہیں ہے، تم اس وقت دعوت کے کام میں لگو، یہ تبلیغ کے کام کو کرو، اللہ تمہاری حفاظت کر کے دکھا دے گا، جیسے فرعون کی گود میں موسیٰ کی حفاظت کر کے دکھایا، جیسے مچھلی کے پیٹ میں یونس کی حفاظت کر کے دکھایا، جیسے خلیل کے ہاتھوں چھری کے نیچے اسماعیل کی حفاظت کر کے دکھایا، جیسے مکڑی کے جالے سے اپنے محبوب کی حفاظت کر کے دکھایا، جیسے ہر وقت کل یوم ہوگا فی شان، حفیظ اس کا نام ہے، وکیل اس کا نام ہے، رقیب اس کا نام ہے، شہید اس کا نام ہے، ولی اس کا نام ہے، نصیر اس کا نام ہے۔ کفا باللہ وکیلا، کفا باللہ رقیبا، کفا باللہ حفیظا، کفا باللہ شہیدا، کفا باللہ ولیا، کفا باللہ علیما، کفا باللہ نصیرا، کفا بربک ہادیا و نصیرا۔ اور کتنی مہریں اللہ لگائے، کتنی مہریں اللہ لگائے، ایک کام پہ تو ایک مہر لگتی ہے، اللہ نے دس مہریں لگا دی۔ وہ میرے بندو، میں اکیلا کفیل کافی، میں اکیلا وکیل کافی، میں اکیلا نگہبان کافی، میں اکیلا دوست کافی، میں اکیلا حفاظت کرنے والا کافی، میں اکیلا تمہاری مدد کے لیے کافی، میں اکیلا تمہاری نصرت کے لیے کافی، میں اکیلا تمہاری دوستی کے لیے کافی۔ پھر اللہ کہتا ہے، الیس اللہ بکاف عبدا، کیا اب بھی یقین نہیں آیا کہ میں تمہیں کافی ہو جاؤں گا؟ اچھا اور سن، فسیکفیکہم اللہ،
और मैं यकीनन तेरी किफायत करूंगा। क्या करूंगा? तबलीग का काम करो। इसे तबलीगी जमात का ठिकाना समझो कि बांसरा गली मरकज में बस जो जाते हैं वो तबलीग वाले हम नहीं हैं। अल्लाह हम सबसे कह रहा है कुन तुम खैरा उम्मतिन उखरियत लिन्नास, शाबाश। कुन तुम खैरा उम्मतिन, शाबाश। उसका जो असल यहाँ जिसमें एक तो ना लफ्जी तर्जुमा जो यहाँ से महक उठ रही है ना अल्फाज की, वो है शाबाश। क्या कुर्बान जाए, अल्लाह ने क्या खूबसूरत हमारी तारे का शाबाश। बड़े जबरदस्त लोग हो तुम है, बड़े जबरदस्त लोग हो तुम। हम सबसे अच्छे क्यों है? का उखरियत लिन्नास, तुम्हें निकाला गया मरी से किधर? लिन्नास, लोगों के लिए। क्या करते हो? तअमुरून बिलमारूफ वतनहौन अनिल मुनकर वतुमिनून बिल्लाह, तुम भलाई की दावत देते हो, बुराई से लोगों को रोकते हो। ये तुम्हारा फर्ज मनसबी है, ये कोई जमात तहरीक नहीं है, ये तुम्हारे फराइज में शामिल है। लितकूनू शुहदा अलन्नास, तुम सारी दुनिया के इंसानों तक अल्लाह की तौहीद की गवाही देने आए हो। तुम निकलो, तुम करो। वल्लाहु यासमुका मिनन्नास, तुम्हारी हिफाजत मेरे जिम्मे है। जंगल के जानवर तुम्हारे ताबे हो जाए। सफीना रजी अल्लाह तआला अन्हो रोम की कैद में थे, मौका निकला, भाग पड़े। रास्ते में नदी थी, उसे पार किया, आगे जंगल था। जंगल में गए तो एक शेर खौफनाक अचानक सामने आया। जो ही शेर को देखा तो तलवार नहीं निकाली, वो तो बड़े जोरदार लोग थे, तलवार से भी लड़ सकते थे। तो एकदम उन्होंने फरमाया, एकदम फरमाया, अबल हारिफ, अबल हारिफ शेर को कहते, या अबल हारिफ अना मौला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ओ जंगल के बादशाह सुन ले, मैं अल्लाह के रसूल का गुलाम हूँ, खबरदार मुझे कुछ हाथ लगाया, चल मुझे रास्ता दिखा, मुझे मुसलमानों के लश्कर तक पहुंचा। और यहाँ तो बेटा बाप की सुनने को तैयार नहीं, पानी पिलाने को तैयार नहीं, बेटी माँ को चाय का कप तैयार करके देने के लिए वो आमादा नहीं है, और यहाँ शेर को कहा जा रहा है चल आगे लाकर मुझे रास्ता दिखा कि जंगल में से कैसे निकलूं, मुसलमानों के लश्कर तक कैसे पहुंचूं। तो शेर आगे हो लिया, जाला ये बस बस और दुम हिलाने लगा, अहम करने लगा, भागने की बजाय जैसे पालतू कुत्ता करता है, ऐसे मोहब्बत की आवाजें। अगर कोई दाएं बाएं दरख्तों से कोई ऐसा खौफनाक दरिंदा शक्ल बाहर शक्लियों निकाल के देखता तो शेर खौफनाक आवाज में धाड़ता, वो दरिंदा पीछे भाग जाता, चलाते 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 सारा जंगल पार करवा कर फिर आगे चला। जब मुसलमानों के खेमे नजर आने लगे लश्कर के, तो खड़ा हो गया, अगर सफीना को यूं देखने लगा कि जनाब अब इजाजत है मैं चला जाऊं, जा चला जा, जा चला जा। तो वो तुम हिलाता हुआ वापस चला गया, तुम तबलीग का काम करो, शेर भी तुम्हें रास्ता दिखाएंगे। तुम ये जो जुलूस निकालते हो तुम इसकी बजाय गश्त करो, सारे मरी में कोई बेनमाजी ना हो, सारे मरी में कोई अल्लाह का नाफरमान ना हो, मरी में किसी माल वाले का पैसा सेविंग अकाउंट में ना हो, करंट में रखा हो, कोई दुकानदार झूठ बोल के सौदा ना बेचे, कोई दुकानदार आने वाले ग्राहकों के साथ ख्यानत ना करे, बदजानती ना करे, नमाज पर सारे बाजार बंद हो, कहीं गाने की आवाज ना हो, कहीं बेपर्दगी का सामान ना हो। जो बाहर से आते हैं ठीक है, वो तो मुसाफिर हैं, तुम्हारे कोई ऐसा निजाम ना हो, और फिर अल्लाह के सामने झोलियां फैलाओ। अरे मेरे भाई हो, फरिश्ते उतरेंगे तुम्हारे लिए। पूरे मुल्क को मैं तो ये कह रहा हूं कि हुक्मरानों के खिलाफ बोलना छोड़ो, तौबा करो और तबलीग का काम करो। अगर दुनिया बनानी है, आखिरत बनानी है, जन्नत बनानी है, जिंदगी थोड़ी है, वक्त थोड़ा है, काम ज्यादा है, तो फिर आदमी कुछ करता कुछ छोड़ देता है। पैसा थोड़ा हो, जरूरतें ज्यादा हो, तो यकीनन आदमी कुछ जरूरतों पे सब्र कर लेता है, कुछ ज्यादा जरूरी होते हैं पूरी कर लेता है। जिंदगी थोड़ी है, दीन के काम बेशुमार हैं, उनमें सबसे आला दर्जे का काम दावत इलल्लाह का है, सबसे आला दर्जे का काम तबलीग का है। इसे अपना काम बनाओ तो अल्लाह तुम्हें इज्जत बख्शेगा कि दीन के रास्ते बेशुमार हैं। लेकिन मेरे अल्लाह ने कहा कुल हाज़िही सबीली अदउ इलल्लाह अला बसीरतिन अना वमन इत्तबअनी वसुबहानल्लाहि वमा अना मिनल मुशरिकीन। ऐ मेरे नबी, मरी वालों को कह के ये है, उंगली रखी ये है, वो है ना करो, वो ज़ालिका सबीली, वो है मेरा रास्ता। मेरे सामने कई हजार लोग बैठे हैं, मैं कहता हूँ वो बच्चा, वो नौजवान है, तो जब मैं वो करता हूँ तो आपको किसी को नहीं पता मेरा इशारा किस तरफ है, तो आपको पूछना पड़ेगा जी कौन, मैं कहता हूँ वो। फिर मेरी उंगली चूंकि
कई हजार इंसानों की तरह बदल रहा होगा कौन, तो मैं आगे निशानियां बताऊंगा तो बात समझनी पड़ जाएगी। लेकिन जब मैं कहता हूं ये तो मेरी उंगली माइक के ऊपर है, अब आपको जरूरत है पूछने की कि आप क्या मुराद ले रहे हैं, क्यों ये तो अल्लाह ने रब्ज इस्तेमाल किया मरी वालों को, हाजी ही ये है क्या सबीली मेरा रास्ता, दीन के काम कई, किसी की नफी नहीं, ना नफी करनी चाहिए ना दीन के किसी काम को हकीर समझना चाहिए, तकाबुल करने वाले बेवकूफ होते हैं, ये तकबर की निशानी होती है, हर एक की कदर करो, लेकिन फर्ज का दर्जा वो वाजिब से आला है, वाजिब का दर्जा सुन्नत मुअक्कदा से आला है, सुन्नत मुअक्कदा का दर्जा वो गैर मुअक्कदा से आला है, गैर मुअक्कदा का दर्जा वो मुस्तहब से आला है, मुस्तहब का दर्जा वो नफल से आला है, ये शरीयत ने तरतीब बनाई है। तो बहुत से रास्ते हैं, उनमें जो रास्ता मेरे नबी का है वो खुद ब खुद सबसे आला, सबसे अफजल, सबसे अजमल, सबसे अकमल, सबसे अनवर, सबसे अबहा, सबसे अहसन, सबसे अशरफ, सबसे आतर। मैं कितने अल्फाज लाऊं, जितने भी लाऊं वो इसके हुस्न जमाल को बयान करने के लिए थोड़े हैं। कुल मरी वाले सिर्फ ये समझते हैं कि सीजन कमाना हमारा काम है, फिर सारा साल बैठ के खाना हमारा काम है, गर्मियों में हम मरी आते हैं, सर्दियों में इस्लामाबाद चले जाते हैं, कुछ वक्त हम सियासत करते हैं, कुछ वक्त हम कोठे बना के बेचते हैं, क्या इसीलिए पैदा किए गए, फ्लैट बना के बेच दिए, होटल बना के बेच दिए, खोखे बना के बेच, इसलिए पैदा हुए हो, यही काम करना कोई काम नहीं है, कुल बताओ इनको झंझोड़ो, हादी ही उंगली रख ताकि इन्हें पूछना पड़े, हादी ही सबीली ये है मेरा रास्ता, क्या अदउ इलल्लाह मैं तबलीग करता हूं, मैं अल्लाह की तरफ बुलाता हूं, मैं अल्लाह की तरफ बुलाता हूं, अला बसीरतिन पैसे के साथ नहीं, अंदर के यकीन के साथ, इस रास्ते का सरमाया पैसा नहीं है, वरना सारे मालदार तबलीग में होते, मरी का एक गरीब आदमी तबलीग में ना होता, और मैं पूरी दुनिया फिर के बता रहा हूं कि 95% गरीब लोग और मुतवस्सित लोग हैं जो तबलीग का काम कर रहे हैं, 100 में एक भी मालदार नहीं, उनको माल ने फंसाया हुआ है। हाँ आया बसीरा, तबलीग का सरमाया क्या है, यकीन सिफात, या रसूल अल्लाह आप अकेले ये काम करते हो, हमारी छुट्टी है, मैं कुर्बान जाऊं कुरान के हुस्न पर जमाल पर।